घना जंगल, ऊंचे ऊंचे साल और सागौन के पेड़, पत्तों से छनती धूप और हवा में मिट्टी और फूलों की मिलीजुली खुशबू। यही था सियोनी का जंगल, जहां कभी एक इंसानी बच्चा मोगली जानवरों के बीच पला बढ़ा था। कई साल बीत चुके थे। आज मोगली फिर से उसी जंगल की सीमा पर खड़ा था। उसकी आंखों में बचपन की शरारत नहीं, बल्कि एक युवा की गहराई थी। शरीर मजबूत, मन थोड़ा उलझा हुआ। क्या जंगल मुझे अब भी अपनाएगा? मोगली ने मन ही मन सोचा। बलू और बघीरा की वापसी। अचानक झाड़ियों में हलचल हुई। अरे ओ मैनकाब! एक भारी मस्ती भरी आवाज गूंजी। मोगली मुस्कुराया। बलू! दोनों गले मिले। थोड़ी दूर खड़ा था गंभीर लेकिन स्नेही बघीरा। जंगल तुम्हें भूलता नहीं मोगली, बघीरा ने कहा। लेकिन जंगल अब वैसा भी नहीं रहा। मोगली ने चारों ओर देखा। कुछ नए जानवर, कुछ पुराने नहीं रहे, और कहीं दूर एक अनजानी हंसी की आवाज। पहली झलक। नदी के किनारे, जहां चांदनी पानी पर नाच रही थी, मोगली ने उसे देखा। वो मानव लड़की नहीं थी, वो जंगल की बेटी थी। एक ऐसी लड़की जो जानवरों की भाषा समझती थी, पेड़ों से बात करती थी, और जिसकी आंखों में जंगल का भरोसा था। उसका नाम था मीरा। मीरा नदी से पानी भर रही थी। एक हिरन उसके पास निडर खड़ा था। मोगली ठिठक गया। दिल ने पहली बार अजीब सी दस्तक दी। मीरा ने उसे देखा। दोनों की नजरें मिलीं। कुछ पल, जैसे पूरा जंगल चुप हो गया हो। तुम इंसान हो? मीरा ने धीरे से पूछा। मोगली मुस्कुराया। और तुम जंगल हो। अनकहा रिश्ता। उस रात मोगली सो नहीं पाया। पेड़ों की सरसराहट में उसे मीरा की आवाज सुनाई दे रही थी। दूसरी ओर मीरा भी चांद को देख रही थी। उसने पहली बार किसी को देखकर डर नहीं, अपनापन महसूस किया था। लेकिन जंगल जानता था, ये कहानी आसान नहीं होगी, क्योंकि प्यार अगर जंगल में जन्म ले तो उसकी परीक्षा भी जंगल ही लेता है। दोस्ती से प्यार तक। सुबह की पहली धूप जंगल में उतर रही थी। ओस की बूंदें पत्तों पर मोतियों की तरह चमक रही थीं। मोगली नदी के किनारे बैठा पत्थर पर कुछ रेखाएं बना रहा था। बिना जाने क्यों उन रेखाओं में बार बार मीरा का चेहरा बन जाता। रोज की मुलाकातें। धीरे धीरे मोगली और मीरा की मुलाकातें बढ़ने लगीं। कभी नदी के किनारे, कभी पुराने बरगद के नीचे, कभी पहाड़ी के उस मोड़ पर जहां से पूरा जंगल दिखता था। मीरा हंसते हुए बोली, तुम जानवरों से ऐसे बात करते हो जैसे भाई बहन हो। मोगली मुस्कुराया। और तुम इंसान होकर भी जंगल का दिल जानती हो। वे घंटों बातें करते। मीरा बताती कि वो जंगल की सीमा पर रहने वाले एक छोटे से गांव की बेटी है, जहां उसके दादा जंगल के रखवाले हुआ करते थे। मोगली सुनाता अपने बचपन की कहानियां, बलू की मस्ती, बघीरा की सख्ती, और वो डरावना नाम शेर खान। निडर दोस्ती। एक दिन एक छोटा बंदर पेड़ से गिर पड़ा। मीरा डर गई, लेकिन मोगली तुरंत आगे बढ़ा। उसने बंदर को उठाया, प्यार से सहलाया। मीरा की आंखों में सम्मान झलक उठा। उसने महसूस किया, ये लड़का सिर्फ जंगल में पला नहीं, जंगल बना हुआ है। उस दिन पहली बार मीरा ने मोगली का हाथ थामा, सिर्फ दोस्ती के भरोसे। मोगली का दिल जोर से धड़क उठा। बारिश और एहसास।